चलो अभी दारू भाई के देखते हैं। फोन आया कि भाई घर ग्योरा बढ़ गए हैं, चलते हैं अभी देखते हैं। पूछ देख रही थी मेरी बेटी ने। 18 साल और से क्या अपनी। अच्छा सीधी के चलाया। कठिन लगाऊं है, बीच साइड में लगाऊंगी, रसोई में लग जाएगी। अठी नहीं लिया रसोई में तो रूप पकड़ लेना शायद। अया का पोच का रसोई में ही चाहिए। अठी लगा लगा पकड़ दे। देखेंगे जिलेबी वो बनी तो लड्डू बनवा गया वो। एक गाँव के लिए भाई मन 80 रुपये करेंगे। चाल दे बेटा है। ना पकड़ ले। वो ड्रिंक बना डरते नहीं बेटा। तेरे को चावल दे दो है बेटी, डरे नहीं। देख दिखाऊं तने पकड़ के ना करो है। ले शाबाश मेरी। ये दारू भाई के पकड़ा है। चलो यहाँ आबादी क्षेत्र कम है दोस्तों, यहाँ छोड़ देते हैं। बहुत ही अच्छा सुंदर है, छोटा बच्चा ही है भी, अच्छा बनेगा। चल इधर आ जाना आराम से। चलो बड़ी है ना।